आज एक व्यंग्य पेश कर रहा हूँ। शीर्षक है एयर कंडीशन रूम में। एक दिन मंत्री जी घर पर बैठे चाय पिए रहे। तभी नौकर आकर बोला, मंत्री जी कुछ लोग आपसे मिलने को आए रहे। वो बोला, उनको अंदर बुलाऊं या बाहर से ही भगाऊं? मंत्री जी बोले, अरे अकल के दुश्मन, चुनाव नज़दीक हैं, फिर कैसे उन्हें भगाएं? क्या पता कुछ काम ही आ जाए, कुछ डोनेशन वगैरह दे जाएं। जैसे ही लोग अंदर आए, मंत्री जी बोले, अहो भाग्य हमारे, जो आज हमारे घर जनता जनार्दन जी आए। कहो तो कुछ चाय वाय बनवाएं, लेकिन सबसे पहले बताएं कि आपको क्या कष्ट हुआ जाए और आप है कहाँ से आए। उनमें से एक बोला, आपके राज में क्या कष्ट हुआ जाए, बस हम तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से हैं आए। दूसरा बोला, और आपके लिए गिरफ्तारी वारंट है लाए। यह सुनकर मंत्री जी को हार्ट अटैक आ जाए और अस्पताल जाकर डॉक्टर से झूठा सर्टिफिकेट बनवाए। यह देखकर सीबीआई भी है झटका खाए। ऊपर से अदालत कहे जाए कि इन्हें एयर कंडीशन रूम में रखा जाए, एयर कंडीशन रूम में रखा जाए।